where the all the citizens of a nation, they equally receive, they equally get the rights for their expressions, for their development, for casting like the votes and all that. But on the other hand, we think that that political equality is not sufficient to bring equality like social and economic equality. But on the other hand, it is important. Why? Because through this equality, we have the right to say anything in the state policies. If we want to, if at any time is there, if we are not given, if we are exploited by another group of people and our rights is encroached, that time we have this right to say. And one more thing I explain you, that this political right is also very important to access the social right and economic right as well. So in this way, we come to know that first dimension of political equality, then next is the social equality is there. What do you mean by social equality? In this, when we talk about that all the facilities and we can say that all the facilities, like the person is not debarred of good education, good health, we can say basic needs like education, cloth, drinking water, all these facilities should be given to all persons equally. One thing is that, and second is that, what is this? That opportunity. Equality of opportunity is also very essential for overall development. Because you know that people have different talents, different capabilities. If these people, they are given the equal opportunity, they can enhance their position. They can enhance their rank in the society. It depends on the people's, we can say, talents and capabilities. I also gave you example where two persons are there, equal opportunity is given to them, but one person is very brilliant and he received and achieved the goal. He just wanted to become a doctor or engineer, he achieved that. But on the other hand, the person tried to achieve, but because of all other reasons are there, he was not achieve nahi kar pata. So at that condition, we can say that opportunities are given similarly to them, but because of their talents, different talents are there, that's why they achieve their goal differently. So in this way, we understand that social equality. Now we will understand economic equality. What do you mean by economic equality? Yesterday I told you, it means when we see that there is a disparity among wealth, among the prosperity, we can say the resources, status, then we can say this country, the number of poor are there, in percent of poor are there in this nation. On the other hand, we say that the rich person's percentage are there in that country. So in this, how we come to know this economic inequality in that nation? Through the measuring of their wealth. How we can measure the wealth? One more question is here. So we can measure the health by, we can say, the per capita income of that person, per capita income of that country, particular countries in a financial year. So in this way, that the monetary value is there. When we assess all these monetary value, we come to know that country is developed or that country is developing. So in this way, we come to know that this is a economic quality. But on the other hand, what is economic inequality? उसको वो क्या होता है जिसमें हम कहते हैं आर्थिक रूप से, यानी इकोनॉमिकली जो है पीपल जो है इनइक्वालिटी होती है उनमें, यानी उनके वेल्थ में, उनके रिसोर्सेज में, उनमें जब बहुत ज्यादा डिस्पैरिटी होती है रिच एंड पुअर, तो उसे हम कहते हैं इकोनॉमिक इनइक्वालिटी. सेकेंड थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को और कैसे मेजर कर सकते हैं. और मेजर यह है द पीपल हु लिव बिलो द पॉवर्टी लाइन. कि आपको मालूम है देयर इज अ सिस्टम ऑफ बीपीएल एंड एपीएल कार्ड. इन दिस वी कैन मेजर ऑल्सो द लिविंग स्टैंडर्ड ऑफ द पीपल. यू नो दैट देयर इज अ क्राइटेरिया ऑफ मेजरिंग दिस कि कितना कैलोरी कंजप्शन है, कितना अर्निंग है, उससे हमें बीपीएल और एपीएल जो पीपल है उनका भी पता चलता. So in this way, we come to know that this is a economic inequality in that nation. A question ye aata hai, what is another reason of economic inequality? So another reason is that opportunities and resources.
What do you mean by this? Opportunities and resources means these opportunities and resources, these are not accessed equally to all people. Once again, we just like to shift only one here thing is that is opportunity. Opportunities here, if their resources are there, opportunities are there, and at that condition, if the people, the person is not capable to access all these opportunities and resources, so that can be say the lack of their talent. But on the other hand, if these are only concentrated in some few hands, we can say there is a disparity. We can say there is an economic disparity in a nation. So economic disparity हमें समझ में आई, equality समझ में आई. देखो absolutely अगर हम ये कहें कि कोई country absolute wealthy है, यानी 100% सारे wealthy persons हैं, या 100% सारे it is not possible. Because what is the reason? क्योंकि जो wealth है, देखो wealth कहाँ से ये earn की जाती है. हम जो है अगर कोई work करते हैं efficiently, हम कोई बहुत अच्छी rank पे work करते हैं, कोई हमारा बहुत अच्छा renowned business है, बहुत जिसको कहते हैं successful business हम लोग जो है चला रहे हैं, कोई trade ऐसा कर रहे हैं, तो उस condition में हमारे पास क्या होगा, हमारे पास ये सारी facilities होंगी, हमारे पास wealth ज्यादा होगी, तो we can be categorized in rich family, rich persons. On the other hand, the poor is considered because of the lack of टैलेंट्स आर देयर. हम ये नहीं कहेंगे अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी इज अनदर एस्पेक्ट. यहाँ पर हम टैलेंट की बात कर रहे हैं, जहाँ रिसोर्सेज भी हैं, अपॉर्चुनिटीज भी हैं, लेकिन फिर भी वो पर्सन उसको एक्सेस नहीं कर पाता है, तो उसका रीजन क्या है, लैक ऑफ हिज टैलेंट. सो इन दिस वे वी कम टू अंडरस्टैंड नाउ. सो व्हाट इज द नीड टू ब्रिंग द इक्वालिटी, इकोनॉमिक इक्वालिटी लाने का तरीका क्या है. नाउ यू सी दैट डेमोक्रेटिक कंट्रीज दे आर working a lot in this way, making a different policies, programs for giving the equal opportunity to all the persons. And those persons who are talented, jo persons talented hai, us opportunities ko grab karenge aur apne talent ko aur improve karenge, aur dekhte hi dekhte ho sakta hai samaj mein, ek society mein ek pehchan bana. Aap logon ne suna hoga, is cheez ko hum example se samajh sakte hai ki jab कई बार जो है बहुत कॉम्पिटिटिव लेवल्स के जो एग्जाम्स का रिजल्ट आता है, आरएएस यूपीएस का आता है, आईआईटीसी का आता है, तो कई बार ये होता है कि उसके फादर जो है वो बहुत ही पुअर फैमिली को बिलोंग कर रहे थे, मतलब वो बच्चा जो है बहुत पुअर फैमिली को बिलोंग कर रहा था, इन स्पाइट ऑफ दैट कि उसके एफर्ट से उसने क्या किया, इस पोजिशन इस रैंक को हासिल किया. एम्स का है ना, बहुत सारे नीट के एग्जाम्स है, तो हर बार ऐसे आपको जो है न्यूज पेपर्स में एग्जाम्पल्स उदाहरण सुनने को आते हैं कि besides the lack of resources, the person is achieved their goal. Why? Because of his talent or her talent. तो उसका reason क्या था? ये है. तो हमारी जो country है, उसको क्या करना है? एक democratic country को ये कोशिश करनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा opportunities और resources को equally distribute करे, जिससे कि जिन persons में talent हो, एटलीस्ट वो अपनी कंडीशन को समाज में इम्प्रूव कर सके, तो हम इक्वालिटी की बात कर सकते हैं. ठीक है, एक चीज हमेशा दिमाग में रखना, इकोनॉमिक इक्वालिटी का कभी भी मतलब ये मत समझना कि सबको इक्वली वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन, वो तो पॉसिबल ही नहीं है. यहाँ हम अपॉर्चुनिटीज का डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, रिसोर्सेस का कर सकते हैं, लेकिन वेल्थ का नहीं कर सकते हैं. अब आगे जो अब हमने ये देखा है कि नॉट ओनली वी आर टॉकिंग अबाउट आर कंट्री, आई एम टॉकिंग अबाउट द वर्ल्ड डिफरेंट कंट्रीज. व्हाट इज द सिनेरियो इज दैट यू सी दैट देयर इज अ डिस्पैरिटी बिटवीन रिच एंड पुअर, एंड ओवर द ओवर जनरेशन इट परसिस्टेड. व्हाट इट रिजल्ट, क्या इसका रिजल्ट आएगा कि जो एक सोसाइटी है वो किसमें डिवाइड हो जाएगी, इन टू पार्ट. वन हैंड इज देयर रिच पर्सन एंड देयर इज अ poor person. So there, this we can say the gap between the rich and poor will be more wide. क्योंकि कोशिश ही नहीं करी उसका reason क्या है. हमें हर चीज का reason ढूंढना होगा कि ये जो situation है वो situation क्यों है, अगर है तो उसके पीछे क्या कारण है, अगर कारण है तो उसका निवारण यानी solution क्या है. तो हमने उसके पीछे reason ढूंढा कि अगर government over the generation हम बात कर रहे हैं
कि लॉन्ग पीरियड ओवर द जनरेशन सेम सिचुएशन रह रही है कि गरीब व्यक्ति गरीब ही होता जा रहा है, अमीर जो व्यक्ति है वो अमीर ही होता जा रहा है, लेकिन हमारी गवर्नमेंट जो है उसको वर्क नहीं कर रही है। यानी कोई ऐसे स्टेप्स नहीं ले रही है, कोई ऐसे मेजर्स नहीं ले रही है ताकि इक्वालिटी को लाने की कोशिश करें और इन इक्वालिटी की जो डिस्पैरिटी है उसको खत्म करें। ऐसी कंडीशन में आप बताइए, जब अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही है, जब आपको मौका नहीं मिल रहा किसी चीज का, तो आप चांस नहीं मिल रहा, तो हाउ यू कैन इम्प्रूव योर सेल्फ? आपके अंदर टैलेंट है, आप में वो पोटेंशियलिटी है, लेकिन आपको वो ग्राउंड नहीं मिल रहा अपने आप को इम्प्रूव करने का, उस समय क्या होगा? तो कंडीशन सेम रहेगी और ये जो सोसाइटी है जिसकी हम बात कर रहे हैं, इट विल बी डिवाइडेड इन रिच एंड पुअर कैटेगरीज, तो ओवर द इयर्स ऐसे ही रहेगी। तो दैट्स व्हाई अब सबसे बड़ी बात ये है, सोसाइटी का डिवीजन अगर ये लंबे टाइम तक ऐसा रहता है तो वो देश कभी भी आगे डेवलप नहीं हो सकता। और कोई भी कंट्री ऐसा, आजकल देखो ग्लोबली हम हमेशा बात करते हैं बिकॉज टाइम ऑफ ग्लोबलाइजेशन, इस ग्लोबलाइजेशन के टाइम में ईच एंड एवरी कंट्री वॉन्ट्स टू डेवलप इटसेल्फ फ्रॉम ऑल स्फीयर्स, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, सोशली, हर तरह से अपना डेवलपमेंट चाहते हैं, इकोनॉमिकली स्पेशली हम चाहते हैं। तो आप मुझे बताइए, ये केवल एक पर्टिकुलर पर्सन की बात नहीं हो रही है, ये पूरे कंट्री की बात हो रही है। अगर उसके कुछ ही लोग गरीब हैं और कुछ लोग अमीर हैं, तो क्या देश वो विकास कर पाएगा? क्या वो उसकी नेग्लिजेंसी और इग्नोरेंस जो है पुअर पीपल के लिए, क्या और केवल जो रिच फैमिलीज हैं, जो हाई प्रॉस्परस फैमिलीज हैं, उनको सपोर्ट करने से क्या वो देश डेवलप हो पाएगा? नहीं। और अगर गवर्नमेंट कुछ नहीं करती है तो ये लोग करेंगे क्या? वायलेंस। वायलेंस क्यों करेंगे? क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं एक डेमोक्रेटिक कंट्री की, तो वहां पर हम सारे राइट्स की बात कर रहे हैं, और जब हमारे में अवेयरनेस आ गई, व्हेन वी आर अवेयर सिटीजंस दैट वी कैन फाइट अगेंस्ट ऑल दीज, वी कैन स्ट्रगल अगेंस्ट ऑल दीज डिस्पैरिटीज। और वायलेंस का कब होता है, कब वायलेंस होता है? जब मैं चाहती हूँ कि ये चीज चेंज हो, जब आप चाहते हैं कि ये चीज नहीं बदले, तब वायलेंस होगा। और चाहेगा कौन नहीं बदलना उस सोसाइटी को? जो प्रॉस्परस पीपल है, जो वेल्दी पीपल है। क्यों? क्योंकि सारी प्रिविलेजेस, सारे जिसको कहते हैं प्रॉफिट, सब उनके पास जा रहे हैं, और जो पुअर पीपल हैं वो सफर कर रहे हैं, बहुत सफरिंग्स जो हैं वो दे हैव टू स्ट्रगल अ लॉट फॉर जस्ट गेटिंग द प्रॉफिट्स और बेनिफिट्स ऑफ द दोस रिसोर्स। तो व्हाट कैन वी डू इन दिस ऑल दीज एस्पेक्ट्स, इन डायमेंशंस को, इक्वालिटी के जो हमने डायमेंशन देखे, तो हमने सबसे पहले क्या देखा, इक्वालिटी मतलब क्या है और इन इक्वालिटी कब होती है? ऐसी कंडीशन में पूरी सोसाइटी के अंदर रिफॉर्म लाना, अब वो रिफॉर्म क्यों लाना चाहते हैं? बिकॉज टू जस्ट टू गेट द सेम प्रिविलेजेस, सेम प्रॉफिट एज आर गेटिंग बाय द रिच एंड प्रॉस्परस और वेल्दी पर्सन। इट्स नॉट पॉसिबल दैट इक्वली वी कैन रिसीव ऑल द वेल्थ, बट अपॉर्चुनिटीज एंड रिसोर्सेज द कैप्चर्ड बाय स्पेशल, वी कैन से स्पेशल प्रिविलेजेस आर गिवन टू सम पर्संस आर देयर, वी एक्सेप्ट ऑल दीज थिंग्स। But on the other hand, if we are on equal level, we will not accept. So this is the reason of violence. So now we understand the meaning of equality and inequality and the dimensions of equality, that is political and social and economic equality. So I hope that you understand properly and fully about all these three topics. Now we move to the feminism. New topics today is feminism. We have to understand the meaning of, first of all, feminism. Feminism is the, we can say that a demand for the equal rights for men and women. सबसे पहले हमारे mind में क्या आना चाहिए कि why this topic is in our textbook? क्यों है? Because of a reason. मैंने पहले ही आपको कहा है, इस बुक के हर चैप्टर को आपको रीजन के साथ पढ़ेंगे और उसका सोल्यूशन क्या है, उसका इफेक्ट क्या है, तीन चीजें हमें पूरे टेक्स्ट बुक में, दोनों जो टेक्स्ट बुक है उसको कवर करना होगा। ये चैप्टर जो है बहुत इजी है, बस इसको हमें रीजन के साथ पढ़ना होगा। फेमिनिज्म जो टॉपिक है ये इसके आपके बुक में इंक्लूड होने का रीजन क्या है? तो हमने फेमिनिज्म का सबसे पहले मीनिंग समझा,
इक्वल राइट्स फॉर विमेन एंड मैन. क्या ऐसा कोई टाइम था कि इक्वल राइट्स नहीं थे विमेन और मैन के पास, या विमेन के पास नहीं थे मैन के पास थे? ऐसा क्या टाइम था जब इक्वल राइट्स नहीं थे? तभी तो ये फेमिनिज्म टॉपिक इंक्लूड किया. सो वी कैन थिंक अबाउट दैट टाइम वेयर द विमेन वर नॉट गिवन इक्वल राइट्स एज मैन. जिसे कहते हैं ना कि विमेन देमसेल्व्स स्ट्रगल अ लॉट टू गेट द यूनिवर्सल सफरेज. यू ऑलरेडी रेड इन योर प्रीवियस क्लास. There was some organization, NGOs, women organizations were there. So they started demand for getting the right of universal suffrage. उन्हें किसी ने दिया नहीं था, उन्होंने खुद ने इस चीज का struggle किया. इसीलिए हम ये बात कर रहे हैं equal rights for women and men. ये हमारी यूं कहा जाए कि एक peculiar type problem रही है इंडिया की, कि जहां पर हमने एक दायरा बना दिया कि ये विमेन का एरिया है, ये मेन का एरिया है. विमेन का एरिया इतना कन्फाइंड कर दिया है, और मेन का एरिया जिसको कहते हैं ना कि बहुत ज्यादा ब्रॉडर था, वो कन्फाइंड था. इसलिए विमेन को क्या करना पड़ा, उस एरिया से बाहर आना पड़ा. एरिया से बाहर आने का मतलब क्या है कि विमेन को हमेशा एक वो जो एक मेंटालिटी होती है ना, स्टीरियोटाइप थिंकिंग, जो मैं आपको समझा रही थी, स्टीरियोटाइप थिंकिंग कि जो विमेन है दे आर कन्फाइंड टू ओनली हाउस होल्ड वर्क, ब्रॉट अप चिल्ड्रन एंड जस्ट टेक केयर ऑफ ग्रैंड पेरेंट्स एंड देयर पेरेंट्स आर ऑल्सो इन लॉज एंड ऑल दैट. क्या यहीं तक है एक विमेन का दायरा? नहीं. यू सी टूडे दैट विमेन दे आर वर्किंग इन ऑल फील्ड. कोई ऐसा फील्ड नहीं है जहां आपको विमेन नहीं दिखाई देंगी. बट because of we are talking about that time, I am talking about that time where these women they did not get their rights equally to men. And these women and men, according to feminism, they think that if the people, they think that there is a natural we can say inequality, or there is a natural differences in men and women. Yes, we agree with this. Biological, there is a difference between men and women. But one more thing is there, socially. The socially inequality which we find, we can say that this can be altered. Some people think that because they are against the women right, they think that the naturally the things are there that that cannot be altered. This can be altered, as you know that previously we discovered our topic in which because of the technology and science, these natural disabilities can be altered and can also they can also just sustain their life comfortably and like the another normal persons. So like women also they can sustain their life like men, but and these natural we can say inequalities can be altered. Chaliye example deti hu main aapko. Naturally hum log kehte hain ye cheez, maan liya कि हमने मान लिया कि नेचुरली हमने ये चीज देखी कि एक फैमिली को जो आगे जनरेशन टू जनरेशन चलाने का काम एक विमेन का है. लेकिन आप मुझे एक बात बताइए कि कहाँ पर ये लिखा है कि विमेन ही जो है घर की केयर करेगी, बच्चों की केयर करेगी, वो घर से बाहर काम नहीं करेगी, ये मेन का काम है, ये विमेन का काम है? ऐसा कहाँ लिखा है? इज इट नेचुरली और इट इज जस्ट ओरिजिनेटेड और क्रिएटेड बाय द सोसाइटी? तो ये सारे चीजों को इसमें डिस्कस किया गया है कि ये जो डिस्पैरिटी है मेन एंड विमेन की, इसको मिनिमाइज कैसे किया जाए. वन मोर थिंग इज हियर कि ये जो डिस्पैरिटी है उसका एक रीजन ये मानते हैं पैट्रियार्की. इनइक्वालिटी इन सोसाइटी इज द रिजल्ट ऑफ पैट्रियार्की. आई थिंक दैट यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ पैट्रियार्की हियर. पैट्रियार्की का मतलब क्या आता है कि जिसमें सोसाइटी किसके डोमिनेशन से चल रही है, मेल डोमिनेशन. फादर है तो उसके बाद सन है, ठीक है. तो फैमिली के अंदर क्या है, मेल डोमिनेशन चल रहा है और विमेन का रोल क्या है, जीरो. तो आज हम ये देख रहे हैं कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो सोशल है, इकोनॉमिक है, पॉलिटिकल है, सारी वैल्यू किसको दे रहे हैं, मेन को दे रहे हैं, और विमेन को क्या दे रहे हैं, कुछ नहीं. अपन ये कह देते हैं विमेन के लिए इट्स हर ड्यूटी टू टेक केयर ऑल ऑफ दीज थिंग्स. क्या ये एक मैन की ड्यूटी नहीं है? सो दीज थिंग्स आर वेरी नॉट वी कैन से
like topic that we can discuss a lot on this. कि इसका कोई अंत ही नहीं है, इतना टॉपिक को हम डिस्कस कर सकते हैं. तो चलिए, इसी तरह से इन्होंने बात की कि रिजल्ट ऑफ पेट्रार्की, और सेकंड थिंग और क्या मान रहे हैं कि पेट्रार्की ही रीजन है जिसकी वजह से डिविजन ऑफ वर्क है. पेट्रार्की इज द मेजर रीजन ऑफ द डिविजन ऑफ वर्क बिटवीन मैन एंड वुमेन. डिविजन ऑफ वर्क, जैसे मैंने आपको क्या कहा कि क्या ऐसा गॉड ने बनाया है या ऐसा नेचुरली हुआ है कि कोई गर्ल है तो वो बर्थ से ही घर का काम करेगी और बॉय है वो नहीं करेगा, क्या ऐसा नेचुरली है? और वही आजकल आप देखिए होटल्स में बहुत ही शेफ बन रहे हैं, वही काम जो घर में हम कह रहे हैं तो उनको उसके लिए कहा कि जाता है कि नहीं, दे आर नॉट फॉर ऑल दीज वर्क, दीज आर फॉर विमेन और गर्ल्स. और वही आज अपने करियर एज अ करियर चुन रहे हैं, तब कोई समाज जो है इस चीज के लिए कुछ नहीं बोलता क्योंकि उससे वो पैसा कमा रहे हैं. तो डिविजन ऑफ वर्क का मतलब ये है कि डिफरेंट मोड्स ऑफ वर्क, दीज आर गिवन टू मैन एंड वुमेन, दे शुड बी गिवन मैन एंड वुमेन इक्वल. मैन दे आर ऑल्सो डूइंग हाउस होल्ड वर्क, तो इसमें क्या दिक्कत है, करना चाहिए. देखिए, एक फैमिली जो है वो दोनों के सपोर्ट से ही जो है चलती है. तो ऐसा नहीं कि जहां पर विमेन को सप्रेस किया जाए और उसको यही बताया जाए कि आप यही काम करें और जो है बाहर जो है किसी डिसीजन में पब्लिक फॉर्म में डिबेट डिस्कशन नहीं कर सकते. आई थिंक नाउ गर्ल्स एंड विमेन दे आर मोर केपेबल रादर देन मेन, मैं तो ऐसा मानती हूँ. तो कहने का मतलब ये है कि जो पुरानी एक सोच चली आ रही थी हमारे एंशियंट टाइम में, अगर हमारे घर में कोई बहुत एल्डर्स हैं, अगर वो पुरानी बात करेंगे तो हमारे फैमिली में आप देखोगे कि जो हमारी दादी नानी वगैरह हैं वो ज्यादा पढ़ी भी नहीं है, क्योंकि जितने तक स्कूल होता था गांव में तब तक ही पढ़ते थे और फिर उनको निकाल लेते थे. उनको यही कहते थे कि नहीं, हमें बाहर नहीं भेजना, ये मेंटालिटी थी. एंड वी कैन फाइंड ऑल टाइप्स ऑफ मेंटालिटी स्टिल इन रूरल एरियाज. अभी भी आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो उसमें देखा होगा कि गर्ल्स का सबसे ज्यादा जो है वो स्कूल से विड्रॉ कर लिया जाता है, उसका पीछे क्या कारण है. तो देयर आर दीज रीजंस आल्सो. लेकिन अब करना क्या है कि जो ये इनइक्वालिटी है, जो ये मेंटालिटी है, इसको दूर करना है, इसको मिनिमाइज करना है. और ये कैसे हो सकता है, थ्रू द ऑर्गेनाइजेशन, थ्रू द स्टेट गवर्नमेंट रूल, थ्रू द इंडिविजुअल रूल्स. कि ये जो विमेन हेरासमेंट चल रहा था, प्रॉपर्टी के अंदर जो राइट नहीं था, आजकल सब तरह के राइट्स दिए, राइट टू एजुकेशन है, राइट टू प्रॉपर्टी है, ऑल टाइप्स ऑफ राइट, राइट टू ऑल टाइप्स ऑफ राइट्स आर गिवन टू विमेन इक्वली. इट्स द स्टेट इंटरवेंशन एंड द रोल ऑफ एनजीओज एंड इंडिविजुअल्स आल्सो. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू वॉन्ट टू जस्ट टू ब्रिंग इक्वालिटी इन मैन एंड वुमेन इक्वली, द राइट्स इन द मैन एंड वुमेन इक्वली. इट्स वेरी नेसेसरी दैट दे all the society, not only state and India, society should also play a very important role. Because सबसे ज्यादा पहले तो हमें समाज के जो लोग हैं उनकी mentality को change करना है, mentality को change करना है. कानून बनाने से, कानून से भी नहीं डरते हैं. आपने देखा होगा कि उसके बावजूद भी कितने सारे ऐसे crimes होते हैं women girls के साथ, कानून होने के बावजूद भी. तो हमें सुधार कहाँ लाना है, mentality. तभी जो है हम जो ये डिस्पैरिटी है उसको खत्म कर सकते हैं. आई होप कि ये आपको टॉपिक समझ में आया होगा फेमिनिज्म. और ये टॉपिक इतना और भी ज्यादा ब्रॉडर है, कोई मतलब नहीं है अभी और ज्यादा डिस्कस करने का, क्योंकि जो मेन पॉइंट्स थे आई डिस्कस विद यू, एक्सप्लेन टू यू. नाउ नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट मार्क्सिज्म. मार्क्स, कार्ल मार्क्स का नाम आपने सुना होगा. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम जो थियोरी पढ़ने वाले हैं, मार्क्स की थ्योरी है, लिबरल थ्योरी और सोशल थ्योरी है. तीन तरह की थ्योरीज है रिलेटेड टू इक्वालिटी. सबसे पहले मैं आपको एक बात बताती हूँ, जो मार्क्स थे, कार्ल मार्क्स, आज भी रशिया, चाइना, यहाँ पर कार्ल मार्क्स की थ्योरी को एक्सेप्ट किया जाता है. वो क्या है, कल मैंने आपको बता दिया था. उनका मानना है कि जो सोसाइटी में इनइक्वालिटी है, वो इनइक्वालिटी होने का कारण क्या है, व्हाट इज द रीजन. कार्ल मार्क्स ऐसा मानते थे, 19th सेंचुरी के एक बहुत ही जिसे कहते हैं ना थिंकर थे, पॉलिटिकल थिंकर,
और दास कैपिटल इनकी बहुत एक फेमस बुक है, इनको थ्री पार्ट्स में इन्होंने लिखा है। आपकी हो सकता है कि फर्दर क्लासेस में ये आपको पढ़ने को मिले। तो ये जो अभी इस साल क्या है, आपके ज्यादा थ्योरी नहीं दे रखी, थोड़ा थोड़ा सा आइडिया दे रखा है। पर्टिकुलर बुक्स होती हैं थिंकर्स थ्योरीज की, नेक्स्ट फर्दर क्लासेस यू कैन रीड। कार्ल मार्क्स की थ्योरी क्या थी? कार्ल मार्क्स ऐसा मानते थे कि समाज में जो इनइक्वालिटी है उसके पीछे क्या कारण, उनके पीछे कारण ये मानते हैं कि जो कुछ लोग, एलाइट ग्रुप ऑफ पीपल वी कैन से, कि ये जो कुछ लोग हैं इनके पास जो देश के मोस्टली इम्पॉर्टेंट रिसोर्सेज है वो उनके हाथ में होते हैं, यानी जो रिसोर्सेज हैं इट इज इन प्राइवेट सेक्टर, लोगों के हाथ में है, इंडिविजुअल्स के हाथ में। दैट्स व्हाई द दीज नॉट वर्किंग फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल। हमने कहा जैसे प्रॉपर्टी रिलेटेड, हमने कहा मोस्टली लैंड है, ऑयल फील्ड्स हैं, है ना, फॉरेस्ट एरिया है, अनदर नेचुरल रिसोर्सेज ऑल्सो, इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज, दीज आर मोस्टली ऑनर्ड बाय दीज सम पीपल। और एक चीज और वो मानते हैं कि केवल अपॉर्चुनिटीज और रिसोर्सेज का इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन कर देने से इक्वालिटी नहीं आएगी, इक्वालिटी नहीं आएगी। उनका मानना है कि अपॉर्चुनिटीज और रिसोर्सेस से आगे हमें जाना होगा। समझे बात को? देखिए अभी तक हमने माना कि इकोनॉमिक इक्वालिटी, सोशल इक्वालिटी, पॉलिटिकल इक्वालिटी कैसे आ सकती है, हमने कहा इक्वल अपॉर्चुनिटीज एंड रिसोर्सेस। कार्ल मार्क्स इस चीज के भी यूं कहा जाए इसके सपोर्ट में नहीं थे, उनकी एक थ्योरी अलग थी। मैंने कल आपको समझाया था कार्ल मार्क्स की थ्योरी, जिसमें मैंने आपको कहा था कि ये हमारा एक इकोनॉमिक पिरामिड है जिसका बेस किससे बना है, वर्कर से। यानी आज कोई अगर फैक्ट्री है, इंडस्ट्रीज है, तो उसको जो प्रॉफिट मिल रहा है वो ये वर्कर्स काम करके दे रहे हैं। ये किसी भी इंस्टीट्यूशंस की जो सक्सेस है वो किस पे डिपेंड करती है, उनके वर्कर्स पे। कहने का मतलब कार्ल मार्क्स की थ्योरी क्या कहती है कि ये जो प्रॉफिट है वो ऐसे नहीं आना चाहिए, क्योंकि वो ऐसे आएगा तो यहां तक तो बहुत ही कम रह जाएगा। प्रॉफिट जाना चाहिए ऐसे, यानी मैक्सिमम प्रॉफिट किसके हाथ में आना चाहिए, जो बेसिक स्ट्रक्चर जो तैयार करता है, वर्कर्स, लेबर्स, इनके पास होना चाहिए, पीजेंट्स। लेकिन होता क्या है कि जो इंस्टीट्यूट का मालिक है, जो फैक्ट्री का मालिक है, सारी प्रॉफिट उनके पास जाता है, जो ऑनर है उनके पास जाता है, वर्कर्स के पास तो हम कह नहीं सकते कितना क्या परसेंट होता है, वो अलग अलग उसके होता है। तो कार्ल मार्क्स की थ्योरी उस समय की हम बात कर रहे हैं, तो उस समय तो यही था कि सिर्फ वर्कर्स को क्या है, काम करने की मशीन समझा जाता था, लेबर को एक मशीन समझा जाता था कि उनसे काम कराना और जो है सारा प्रॉफिट खुद ले लेना। कार्ल मार्क्स क्या चाह रहे थे? कार्ल मार्क्स चाह रहे थे कि फॉर रीच टू प्रोवाइडिंग इक्वल अपॉर्चुनिटी एंड फॉर रीच टू प्रोवाइडिंग इक्वल अपॉर्चुनिटी एंश्योर पब्लिक कंट्रोल। सिर्फ अपॉर्चुनिटीज और रिसोर्सेज देने से कुछ नहीं होगा, इससे बियॉन्ड जाना होगा, इससे आगे जाना होगा, जिसमें क्या होगा कि पब्लिक कंट्रोल हो। किस पर? रिसोर्सेज। समझ रहे बात को? कि अब देखो मैं आपको लिबरल थ्योरी और कार्ल मार्क्स की जो थ्योरी थी दोनों में थोड़ा फर्क बताऊंगी। यानी ये जो प्रॉफिट है पूरे समाज को देना चाहते हैं, फर्क समझ लेना। कार्ल मार्क्स जो है वो प्रॉफिट पूरे समाज को देना चाहते हैं, आपको मालूम है कि ये कह रहे हैं एंश्योर पब्लिक कंट्रोल। एंश्योर पब्लिक कंट्रोल का मतलब यह है वो पूरे समाज को देना चाहते हैं। तो बेसिक कॉन्सेप्ट यही था। और आज जो है चाइना, रशिया, बड़ी बड़ी ऐसी कंट्रीज जो कार्ल मार्क्स की थ्योरी पे काम कर रहे हैं, जहां पर जो सबसे नीचे लेवल के लोग हैं उनको प्रॉफिट दिया जा रहा है, और आप देख रहे हैं इन कंट्रीज कितनी डेवलप्ड है।
लिबरल थ्योरी क्या कहती है, हालांकि इसको बहुत इजीली सबने एक्सेप्ट नहीं किया, बहुत डिबेट हुआ, डिस्कशन हुआ इसके ऊपर, और ओवर द इयर्स अभी भी आप पॉलिटिकल अगर साइंस की थ्योरी निकालें तो इसमें आपको जो है ये चीज देखने को मिलेगी। आई होप कि कार्ल मार्क्स की थ्योरी समझ में आई होगी, मैंने बेसिक चीज आपको क्लियर कर दी। यूं तो कहा जाए कि बहुत सारी चीजों का ऐसे इन्होंने लाइन टू लाइन लिखा हुआ, लेकिन कहना क्या चाह रहे हैं आई एक्सप्लेन यू। अब नेक्स्ट जो चीज है, मैं लिबरल समझा दूं आपको, लिबरल थ्योरी क्या कहती है। देखो, लिबरल थ्योरी एक पर्सन पे काम करती है, फर्क बस यही है, ये पूरे समाज को एज अ होल, पूरे समाज को देना चाहते हैं ये रिसोर्सेज और अपॉर्चुनिटीज। और लिबरल थ्योरी एक पर्सन की बात करती है, आप सोचेंगे एक पर्सन की बात कैसे करती है, तो पर्सन की बात ऐसे करती है कि इन्होंने कहा कि सबसे अच्छा तरीका यह है फ्री एंड फेयर कंपटीशन होना चाहिए। अब फ्री एंड फेयर कंपटीशन होगा तो एक पर्सन का दूसरे पर्सन के साथ कंपटीशन होगा, एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप के साथ होगा, एक सेक्शन का दूसरे सेक्शन के साथ होगा। होगा जो कैपेबल होगा, जो टैलेंटेड होगा, वो इम्प्रूव कर जाएगा, अपनी समाज में जगह बना लेगा, तो चीजें क्लियर दिखाई देगी। आज वही तो सिस्टम है, आज हमारे जो देश में जो सिस्टम की हम अपने देश की बात करते हैं, आज क्या सिस्टम, कंपटीशन है, यहां तक कि एडमिशंस के लिए भी कंपटीशन है। दिल्ली यूनिवर्सिटी DU में अगर कंपटीशन चाहिए तो उसके लिए आपको परसेंटेज चाहिए, यू हैव टू स्कोर गुड मार्क्स, गुड परसेंटेज। हर जगह एडमिशन के लिए क्या है, आप देखिए एम्स है, नीट है, IIT है, इन सब के लिए क्या चाहिए आप, गुड परसेंट। दिस इज अ कंपटीशन, फ्री एंड फेयर। और फ्री एंड फेयर कंपटीशन है तो इसका मतलब हम क्या कहेंगे, जो टैलेंटेड है वो अपनी जगह बना लेंगे। वन मोर थिंग इन दिस, कि वो ये भी चाहते हैं कि स्टेट का इंटरवेंशन भी हो। स्टेट का इंटरवेंशन कैसे हो, टू प्रोवाइड द बेसिक रिक्वायरमेंट, टू प्रोवाइड द बेसिक रिक्वायरमेंट, लाइक वी कैन से अपॉर्चुनिटीज एंड अदर थिंग्स ऑल्सो, मिनिमम वी कैन से दैट हेल्थ एंड फूड सिक्योरिटी एंड लाइक दैट। बट इन स्पाइट ऑफ ऑल दीज, वन मोर थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉकिंग अबाउट लिबरल थियरी, दैट देयर शुड बी फ्री एंड फेयर कॉम्पिटिशन, देयर द टैलेंट स्टूडेंट, टैलेंट पीपल, दे कैन जस्ट दे मेक देयर प्लेस इन अ सोसाइटी, इम्प्रूव देयर स्टैंडर्ड, एनहांस देयर पोजिशन। सो दैट्स वाई वी सी दैट मेनी टाइम्स द गवर्नमेंट्स ऑल्सो इंटरवेन इन ऑल दीज रिजर्वेशन पॉलिसीज ऑल्सो देयर। But on the other hand, we see if there is a competition, free and fair competition is there, then sometimes the students, they do not get the admission in very renowned and good universities and colleges also. So we can say, this is wrong, that how many children have been admitted in good colleges and good universities. But the thing where in colleges and universities where the children have admission, that is, those children टैलेंटेड थे, दे डिजर्व, वो डिजर्व करते थे, तभी तो उन्हें ये पोजीशन मिली। तो लिबरल और जो कार्ल मार्क्स की थ्योरी में यही सीधे सीधे फर्क है कि कार्ल मार्क्स यहाँ पर कहता है कि समाज के जितने रिसोर्सेज हैं, बेसिकली जो वर्कर्स हैं, बेसिकली जो लेबर, जो नीचे सबसे बेसिक स्ट्रक्चर पे लोग आते हैं, उनको डिवाइड कर दे दो। ऑन द अदर हैंड कि हम यहाँ पर देखते हैं, लिबरल कहती है कि कॉम्पिटिशन कराओ, फ्री एंड फेयर कॉम्पिटिशन कराओ, और जो कॉम्पिटिशन में जीत जाएगा उसको अपनी पोजिशन मिल जाएगी। दिस इज द थियोरी ऑफ लिबरल। तो वन मोर थियोरी इज देयर, दैट इज अ सोशल सोशलिज्म। आई थिंक दैट वी विल जस्ट डिस्कस दिस थियोरी अबाउट टुमारो, कि सोशलिज्म थियोरी क्या है, तो कल हम इसके बारे में बात करेंगे। और अभी तक जितना भी हमने डिस्कस किया क्लास में, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और फिर भी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, तो अभी भी पूछ सकते हैं, अदरवाइज यू कैन सेंड योर क्वेरी ऑन माई व्हाट्सएप, बिकॉज आई जस्ट वॉन्ट टू कि वी विल डू सम असाइनमेंट टुमारो। हाफ पार्ट हो गया है चैप्टर का, तो इससे हमें ये समझ में आएगा कि हमें चैप्टर समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। क्योंकि आपने देखा होगा कि मेरे जो असाइनमेंट हैं वो स्पेशली क्या होते हैं, इंटरनल जो टेक्स्ट बुक के जो इंटरनल जो बनते हैं टेक्स्ट क्वेश्चन, वहीं से, और बहुत सिंपल, बिकॉज हम ये देखना चाह रहे हैं कि हमें क्वेश्चन
हमें चैप्टर समझ में आया कि नहीं आया. इफ यू हैव एनी क्वेरी राइट नाउ देन यू कैन रेज योर हैंड आस्क मी. ओके नो क्वेश्चन इज देयर इट्स ओके. So I am giving you time, today's time, that you go through the chapter. Tomorrow we will do some small assignment. कुछ चीजों को हम समझेंगे, नहीं आएगा तो rationality के साथ जवाब देंगे. But one more request to all students, attend regularly class and keep sending your homework timely. Thank you so much. God bless.